बोलो सच्चे दरबार की जय। बोलो सियापत रामचंद्र की जय। बाल चरित चौबंधु के वन जब फूल बहुरंग रामा। वन जब फूल बहुरंग नृपुरानी परिजन सुकृत मधुकर वार व्यंग। सियापत रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। तो चारों भाइयों के जो बाल चरित हैं वही इसमें खिले हुए रंग बिरंगे बहुत से कमल हैं। महाराज श्री दशरथ जी तथा उनकी रानियों और कुटुंबियों के सत्कर्म पुण्यही ब्रह्म और जल पक्षी हैं। तो सीय स्वयंवर कथा सुहाई सरित सुहावन सोच बिछाई। नदी नाव पटो प्रश्न का केवट कुशल उत्तर सविवेका। तो श्री सीता जी के स्वयंवर की जो सुंदर कथा है वही इस नदी में सुहावनी छवि छा रही है। अनेकों सुंदर विचारपूर्ण प्रश्न इस नदी की नावें हैं और उनके विवेक युक्त उत्तर ही चतुर केवट हैं। तो सोने अनुकाता न पारस पर होई पथिक समाज सोह सरे सोई। गोरधार भृगुनाथ रिसानी घाट सुबोध राम वरवानी। इस कथा को सुनकर पीछे जो आपस में चर्चा होती है वही इस नदी के सहारे सहारे चलने वाले यात्रियों का समाज शोभा पा रहा है। परशुराम जी का क्रोध इस नदी की भयानक धारा है और श्री रामचंद्र जी के श्रेष्ठ वचन ही सुंदर बंधे हुए घाट हैं। तो सानोज राम विवाह उछाहु सो शोभ उमग सुखद सब काहू। केत सुनत हर सहे पोल काही ते सुकृति मन मोदित नाही। तो भाइयों सहित श्री रामचंद्र जी के विवाह का उत्साह ही इस कथा नदी की कल्याणकारिणी बाढ़ है जो सभी को सुख देने वाली है। इसके कहने सुनने में जो हर्षित और पुलकित होते हैं वही पुण्यात्मा पुरुष हैं जो प्रसन्न मन में इस नदी में नहाते हैं। तो राम तिलक हेत मंगल साजा परब जोग जनु जोरे समाजा। काई को माते के कई केरी परिजा सो फल विपति घनेरी। तो श्री रामचंद्र जी के राज तिलक के लिए जो मंगल साज सजाया गया वही मानो पर्व के समय इस नदी पर यात्रियों के समूह इकट्ठे हुए हैं। कैकेयी की कुबुद्धि ही इस नदी में काई है जिसके फलस्वरूप बड़ी भारी विपत्ति आ पड़ी। तो सामना आमे तो पात सब भरत चरित जपो जाग रामा भरत चरित जपो जाग। कलियग खला बगुन कतन ते जल मल बग काग। सियावत रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। तो संपूर्ण अनगिनत उत्पातों को शांत करने वाला
भरत जी का चरित्र नदी तट पर किया जाने वाला जप यज्ञ है। कलयुग के पापों दुष्टों के अवगुणों के जो वर्णन है वही इस नदी के जल का कीचड़ और बगुले और कौवे हैं। तो कीरत सरे तू रे तोरूरी समय सुहावन पावन भूरी हेमा हेम शैल सोता शिव व्याहू शिशिर सुखद प्रभु जन्म उछाहू। तो यह कीर्ति रूपिणी नदी 6 ऋतुओं में सुंदर है। सभी समय यह समय परम सुहावनी और अत्यंत पवित्र है। इसमें शिव पार्वती का विवाह हेमंत ऋतु है। श्री रामचंद्र जी के जन्म का उत्सव सुखदाई शिशिर ऋतु है। तो वारनाभ राम विवाह समायु सोमुद मंगलमय रे तोरायु कृषम दोषह राम वन गवनु पंथ कथा खर आतप पवनु। श्री रामचंद्र जी के विवाह समाज का वर्णन ही आनंद मंगलमय ऋतुराज बसंत है। श्री राम जी का वनगमन दुस्सह ग्रीष्म ऋतु है और मार्ग की कथा ही कड़ी धूप और लू है। तो वर्षा घोर निशाचर रारी सोर कुल साल सुमंगलकारी राम राज सुख विनय बढ़ाई विशद सुखद सोई शरद सुहाई। राक्षसों के साथ घोर युद्ध ही वर्षा ऋतु है जो देवकुल रूपी धान के लिए सुंदर कल्याण करने वाली है। रामचंद्र जी के राज्यकाल का जो सुख विनम्रता और बड़ाई है वही निर्मल सुख देने वाली सुहावनी शरद ऋतु है। तो सती सिरो माने सिय गुण गाथा सोई गुण अमल अनुपम पाथा भरत सुभाव मोशीतलताई सदाए करस वर्णिन जाई। सती शिरोमणि श्री सीता जी के गुणों की जो कथा है वही इस जल का निर्मल और अनुपम गुण है। श्री भरत जी का स्वभाव इस नदी की सुंदर शीतलता है जो सदा एक सी रहती है और जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। तो अवलोकन बोलन मिलने प्रीति परस पर हास रामा प्रीति परस पर हास भाय भले चाओ बंधु की जल माधुरी सुभाष सियावत रामचंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय सिया राम। चारों भाइयों का परस्पर देखना, बोलना, मिलना, एक दूसरे से प्रेम करना, हंसना और सुंदर भाईपना इस जल की मधुरता और सुगंध है। तो आरती विनय दीनता मोरी लघुता ललित सोवारे न थोरी अदभुत सालेला सुनत गुणकारी आस प्यास मनोमलहारी। मेरा आर्त भाव विनय और दीनता इस सुंदर और निर्मल जल का कम हल्कापन नहीं है, अर्थात अत्यंत हल्कापन है। यह जल बड़ा ही अनोखा है जो सुनने से ही गुण करता है
और आशा रूपी प्यास को और मन के मैल को दूर कर देता है। तो राम सुप्रेम है पोषत पानी, हरत सकल कले कालो सगलानी। बाबा श्रम सो सकतोषा, समुन दुरित दुख दारिद दोषा। तो यह जल श्री रामचंद्र जी के सुंदर प्रेम को पुष्ट करता है, कलयुग के समस्त पापों और उनसे होने वाली ग्लानि को हर लेता है, संसार के जन्म मृत्यु रूप श्रम को सोख लेता है, संतोष को भी संतुष्ट करता है और पाप ताप दरिद्रता और दोषों को नष्ट कर देता है। तो काम को मद मोहन सावन, विमल विवेक विराग बढ़ावन। सादर मंजन पान किए ते, मिटहि पाप परिताप हिए ते। तो यह जल काम क्रोध मद और लोभ मोह का नाश करने वाला और निर्मल ज्ञान और वैराग्य का बढ़ाने वाला है। इसमें आदर पूर्वक स्नान करने से और इसे पीने से हृदय में रहने वाले सब पाप ताप मिट जाते हैं। तो जेना एवार मानस धोए, ते कायर कले काल विभोए। त्रसेता निराखे रवे कर भववारी, फिर हैं मृग जेम जीव धोखारी। जिन्होंने इस श्रेयस रूपी जल से अपने हृदय को नहीं धोया, वे कायर कली काल के द्वारा ठगे गए। जैसे प्यासा हिरण सूर्य की किरणों के रेत पर पड़ने से उत्पन्न हुए जल के भ्रम को वास्तविक जल समझकर पीने को दौड़ता है और जल न पाकर दुखी होता है, वैसे ही वे कलयुग से ठगे हुए जीव भी विषयों के पीछे भटक कर दुखी होंगे। तो मांगल भावन अमांगल हारी, द्रवों सुदशरथ अजेर बिहारी। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबाएं और कमेंट बॉक्स में जय सिया राम लिखें। बोलो जय सिया राम।